हेलो दोस्तों, मैं आपका भाई कुलदीप KMG से। कई दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी भाई, तकलीफ थोड़ी सी बीमारी सी हो गई थी, बुखार बुखार सा, तो उस वजह से वीडियो नहीं आ रही थी भाई। अब कंटिन्यू वीडियो आओगी और भाई तुम सपोर्ट करो, थारे सारा है जो कुछ है। तो आज मैं लेकर आपके साथ साथ में जीरो कोफ 80, जो भाई बहुत ही बढ़िया सिरप है। जैसे अब गेहूँ कटे गाँव में धूल मट्टी का डस्टिंग का काम हो रहा, तो भाई सांस की, गले में खराश की, उसकी दिक्कत हो जाए जक रहे बड़े बुड्ढों को, तो भाई इसका सिर्फ ये पियो आप सुबह शाम गर्म पानी से 2-2 ढक्कन। उसका भाई बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। जीरो कोफ 80 ये कफ सिरप है भाई, आप इसका इस्तेमाल करें ज़रूर। थैंक यू भाई।